बाजार से सब्जी लानी बंद कर देनी चाहिए। और या किसी सब्जी वाले को हो सकता है, कोई सब्जी बेच रहा हो, उसको अनजाने में उसका कोरोना वायरस से पीड़ित हो, कहीं से लगा हो उसको, तो आप सब्जी लेके आ रहे हैं तो उसको सब्जी ला के उसको अच्छी तरह से धोइए, उसको जो लेके आ रहे हैं अपने हाथ को धोइए पहले तो, उसके बाद सब्जी को धोइए और उसको मेरे ख्याल इस्तेमाल कर सकते हैं। हाथ धोने तक कोरोना का अटैक हो जाता है। अगर आपने हाथ धोने में देरी करी और 10 मिनट तक आपके कांटेक्ट में रहा तो ये हमारे शरीर में जा सकता है, प्रोवाइडेड आप इसके हाथ को अपनी नाक में लगा रहे हो। अगर वायरसेस सिर्फ मेरे हाथ में है और मैं अपने मुंह में नहीं लगा रहा तो ये नहीं जाएगा। पालतू कुत्ता भी कोरोना वायरस ला सकता है क्या? कोई भी जूनोटिक, इसको कहते हैं जूनोटिक है ये। जूनोटिक मतलब एनिमल से ये फैलता है, चाहे बैट हो या कुत्ता हो, अगर इन्फेक्शन है तो फैल सकता है। यस। कोरोना वायरस का बच्चों के लिए कितना खतरा? उतना ही खतरा है जितना बड़ों के लिए है, लेकिन मृत्यु दर बच्चों में बड़ों से काफी कम है। साबुन और पानी के बजाय हैंड सैनिटाइजर बेहतर है। डेफिनेटली जो है, अगर आप घर पे हैं और ये तो पानी, और क्योंकि आजकल देखिए कई जगह की नकली मिल रहे हैं सैनिटाइजर, और ये कम से कम साबुन और पानी पे आपको विश्वास है और अच्छी तरीके से हाथ धोएं तो उतना ही बेहतर है जितना सैनिटाइजर है। क्या सिक्कों से भी कोरोना संक्रमण हो सकता है? इस सिक्कों पे जरूर सिर्फ इशू है कि अगर जो मैं कोई व्यक्ति कोरोना वायरस से पीड़ित है, संक्रमित है और वो उसको लगाता है, कितने टाइम पे है, मतलब टाइम ड्यूरेशन पे है। क्योंकि घर में अकेले रहते हुए भी लगातार हाथ धोने चाहिए क्या? जिस एरिया में आप रह रहे हो उस एरिया को हर 8 घंटे के बाद में डिकंटामिनेट करो, और अगर आप हाथ धोते हो तो कोरोना हो ना हो आपको कम से कम डायरिया, टाइफाइड और जॉन्डिस तो नहीं होगा। ये तो हैबिट हमेशा के लिए बनानी चाहिए। खांसी, जुकाम और कोरोना के जुकाम में क्या फर्क है? बहुत ज़्यादा ड्राई कफ है तो कोरोना हो सकता है। बहुत ज़्यादा बुखार है, साथ में सरदर्द है, नाक बह रही है और सांस भी साथ में फूल रहा है तो कोरोना हो सकता है। लेकिन अगर हल्का बुखार है, 100 बुखार है, गला खराब है, तो ये आजकल मौसम में चल रहा है, इससे बहुत डरने की ज़रूरत नहीं है। अस्थमा के मरीजों के लिए कोरोना कितना खतरनाक है? किसी भी मरीज को, चाहे अस्थमा का या किसी और डिजीज से किसी और बीमारी से ग्रस्त है, तो उसमें कोरोना वायरस से खतरा ज्यादा होता है। सिर्फ अल्कोहल से हाथ धोने से कोरोना से बच सकते हैं? नहीं, वो प्रॉपर सैनिटाइजर यूज़ करें या साबुन और पानी यूज़ करें। कि है नमन उनको कि जिनको मृत्यु पाकर हुई पावन, शिखर जिनके चरण छूकर और मानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। मैं शहीद हूँ। देखिए आज शाम 6 बजे शहादत की इबादत, डालिए इसकी आदत। TV9 भारतवर्ष अब तो देखना ही पड़ेगा।